Oh my god. What is wrong with your dog? Efendim? What is wrong with your dog? Efendim? Tamam. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जैसा कि आप लोगों ने सुना है, यहाँ पे तुर्की में काफ़ी ज़लज़ले वगैरह के झटके आ रहे हैं। तो और कुछ सिटीज़ में पहले ही मतलब झटकों वगैरह की वजह से काफ़ी जानी नुकसान हो गया है। तो अब हमारी सिटी कोनिया में भी हमारी एडमिनिस्ट्रेशन ने आज हमें कह दिया कि आप लोग अपनी बिल्डिंग वगैरह से सारे बाहर आ जाएँ, क्योंकि यहाँ पे भी अभी ज़लज़ले के झटके वगैरह महसूस हो रहे हैं। तो दुआ कीजिएगा हम सब के लिए कि अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को और यहाँ के तमाम लोगों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आज हम लोगों को उन्होंने कहा कि अभी आप लोग सारे अपने रूम्स वगैरह को छोड़ के ना आप लोग बाहर चले जाएँ। तो आप लोग तुर्की के मुसलमानों के लिए भी बहुत सारी दुआ करें, जो लोग शहीद हो गए हैं और जिन जिन लोगों के घर वाले बहुत परेशान हैं उनके लिए, तो आप उन सब के लिए बहुत-बहुत दुआ करें। तो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा है कि आप लोग अपने रूम्स वगैरह को खाली कर दें और आप लोग बिल्डिंग के सारे बाहर आ जाएँ। तो मैं अभी जा रहा हूँ बिल्डिंग के बाहर। तो बाहर बहुत सारा तूफ़ान आ रहा है, काफ़ी स्नोफॉल हो रही है, मौसम ठीक होने का नाम नहीं ले रहा, काफ़ी तेज़ हवाएँ चल रही हैं और स्नोफॉल वगैरह हो रही है, मौसम शदीद ख़राब हो रहा है। तो इस सिचुएशन में वो हमें कह रहे हैं कि भई अपनी बिल्डिंग्स वगैरह को खाली कर दें, क्योंकि बाहर काफ़ी इन्फॉर्मेशन वगैरह आ रही है कि भई ज़लज़ला वगैरह के झटके यहाँ पे भी आ सकते हैं। तो अभी मैं फ़िलहाल बाहर जा रहा हूँ, तो बाहर चल के देखते हैं कि अभी लोग वहाँ पे कौन-सी जगह पे इकट्ठे हैं और वहाँ का मतलब क्या मतलब सिचुएशन बनी हुई है वहाँ पे। तो चलिए हम लोग बाहर जाके देखते हैं कि अभी क्या सिचुएशन है बाहर की। गाइस, एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें कहा है कि आप लोग अपना सारा सामान लोग भी साथ ले जाएँ, तो आप लोग हम अपना सामान वगैरह भी पैक कर रहे हैं और जितना हमारा ज़रूरी सामान है हम लोग सारा अपने साथ लेके इस हॉस्टल को फ्री कर रहे हैं। तो बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन बनी हुई है, तो आप लोग दुआ करें तुर्की के लिए और हम सब के लिए। तो गाइस, पैकिंग हमारी हो गई है, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने बताया कि भई आज रात आप लोग यहाँ पे स्टे करो, तो सुबह आप लोगों ने 8 बजे ये डॉर्मेट्री को फ्री कर देना है। तो आप लोगों ने अपना जो सारा सामान है वो सामान भी इस हॉस्टल में से ना निकाल लेना है। तो अभी तक सिचुएशन का कोई आइडिया नहीं हो रहा। तो मैंने सारा सामान अपना वगैरह पैक कर लिया है और मैंने एक साइड पे अपना उसको सारे सामान को सेट करके रख दिया। तो सुबह जैसे ही वो हमें कहेंगे तो हम लोग अपने ना हॉस्टल को खाली कर देंगे। तो बाहर बहुत ही मौसम ख़राब हो रहा है, स्नोफॉल रुकने का नाम नहीं ले रही। तो चलिए मैं आप लोगों को ना बाहर का व्यू दिखाता हूँ कि बाहर का मौसम कैसा है और स्नोफॉल कैसी है। इस कुछ जो स्टूडेंट्स हैं वो अभी अपना रूम्स वगैरह को फ्री करके कहीं और शिफ्ट हो रहे हैं। तो हमें कहा गया कि आप लोग ना सुबह अपने रूम को वगैरह को फ्री कर देना और आप लोग कहीं और शिफ्ट हो जाएँ। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि बाहर लोग अपना सारा सामान लेके कहीं और जा रहे हैं।
बाहर की सिचुएशन देखें गाइस। ये देखें सारे लोग अपना ना सामान वगैरह लेके यहाँ से जा रहे हैं। ये मेरा हॉस्टल है। तो गाइस बाहर बहुत तेज हवा चल रही है। काफ़ी तेज़ हवा भी चल रही है और स्टूडेंट्स वगैरह भी इस रूम को ना, इस डॉर्मेटरी को खाली करके कहीं और शिफ्ट हो रहे हैं। तो आप लोगों को सारा हॉस्टल की इस टाइम क्या है और बाहर कौन कौन सी है। कल से स्नो हो रही है यहाँ पे, सिचुएशन बहुत क्रिटिकल है। ये देखिए स्नो। ये हमारे हॉस्टल की बैक साइड है। यहाँ पे सारा बहुत आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी स्नो वगैरह जमा हो गई है और ऐसा ऐसा स्नो हो भी रही है। यहाँ पे गाइस स्नो देखें। बहुत जमती है, काफ़ी ज़ोर की हवा चल रही है जिसकी वजह से ना सारी स्नो यहाँ का इन्वायरमेंट देखें मैं आप लोगों को। ये देखें यहाँ पे लोगों ने स्नोमैन जैसा कि मैंने आप लोगों को रात बताया था कि एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा था कि आप लोग हॉस्टल वगैरह खाली कर दें। तो आज सुबह उनकी दोबारा अनाउंसमेंट हुई तो आप हम लोग सामान वगैरह हम लोगों ने पैक कर लिया। तो अब हम लोग ये हॉस्टल छोड़ के अब बाहर जा रहे हैं। तो भाई हम लोगों ने अपने बेड्स वगैरह का सारा सामान पैक कर दिया था। अब हम लोग
इसे बाहर लिया है, क्योंकि हम लोगों ने इसे बाहर सबमिट कराना है और उसके बाद हम लोगों ने अपना सारा सामान वगैरह लेके इधर से बाहर चले जाना है। सारी इमाम हर कोई अपने सामान वगैरह पैक कर रहे हैं, तो अजीब सी सिचुएशन बनी हुई है, कुछ समझ नहीं आ रही। तो हमें कहीं और शिफ्ट करते हैं, तो मैं आपको बताऊँगा कि भी हम लोग इसके बाद नेक्स्ट कहाँ पे जा रहे हैं। तो गाइस ये देखें, ये लोग सारा अपना सामान वगैरह लेके जा रहे हैं। तो हम लोगों ने भी अपने सामान वगैरह की पैकिंग कर लिया है, तो हम लोग भी इनके बाद अपना सामान वगैरह लेके चले जाएंगे। मरहबा। तो गाइस अब हम लोग बाहर जा रहे हैं, मैंने अपना सारा सामान उठा लिया। तो मेरे सारे दोस्त बाहर वेट कर रहे हैं, तो मैं जा रहा हूँ उनके पास। मेरा हॉस्टल है, देखिए यहाँ से सारे बच्चे अब सामान अपना लेके बाहर जा रहे हैं। मैं ना इस बिल्डिंग में शिफ्ट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आप फ़िलहाल टेम्परेरी इस बिल्डिंग में शिफ्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स अब हम लोगों ने अपनी डॉर्मेट्री छोड़ दी और अपना सारा सामान वगैरह लेके अब हम दूसरी जगह पे आ गए हैं। तो यहाँ पे काफ़ी तादाद में स्टूडेंट सारे अपना सामान वगैरह लेके इस बिल्डिंग में शिफ्ट हो रहे हैं। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि स्टूडेंट्स का रश कितना है और उनका सामान देखें कि काफ़ी हद तक उन्होंने अपना सारा सामान वगैरह भी लिया है। तो अब हम लोगों को ना उन्होंने यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है। तो हमारी वो अभी लाइन्स वगैरह उन्होंने बनवा ली हैं और हम क्या कहते हैं इन्फॉर्मेशन वगैरह लेके अभी हम लोगों को रूम वगैरह अलॉट करेंगे। Yakışılmaz güzel konuşursun. Yani Konya'dan bağlanıyor değil mi? Gidelim. Selam. Hocam valizinizi bırakıp gelin istiyorsunuz. Ya buradan öte gitmiyor zaten. Uçak kalıyor yani. Orada bırakıp yürüyerek gelin. İnşallah. Your female the sheet of your blanket.
Böyle böyle ilerlese var ya. Merhaba. Yarın ayarlayalım. Bana o yüzden almıyorlar bence. Ya bir tane adam Adamı soran da gördüm diyor musun? Yo ben burada bir oturumda görüşürüz dedim. Gelirim buraya. Oradan geçelim. तो फ्रेंड्स अभी तक भी सिचुएशन वगैरह क्लियर नहीं हो रही है। हम लोग यहाँ पे आए हुए हैं, यहाँ पे काफ़ी रश है। तो जैसे ही कोई अपडेट मिलता है तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करूँगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।